मान लो तुम दिल्ली में पढ़ रहे हो, कोचिंग कर रहे हो दिल्ली में, और तुम्हें छुट्टी में घर आना है दीपावली में, तो तुमसे कहेगा ये भी किताब रख लो, ये भी किताब रख लो, अब टाइम वेस्ट नहीं करना है, घर वहां जोरहाट चलेंगे तो भी पढ़ेंगे। और तुम 10-20 किताबें बैग में भर के ले आए। जब तुम घर पहुंचे तो तुम्हें दूसरी थॉट दे देगा कि यार दिल्ली में तो पढ़ ही रहे हो, यहां 2 दिन के लिए आए, दोस्तों से मिल लो। तुम कभी इसे गौर करो, आंख बंद, इसीलिए वो कहते हैं आंख बंद करके बैठो, इसको देखने के लिए। ये इसका फीचर है, लोगों को बेवकूफ